का निवेदन है कि जिस पटाखे पर किसी देवी देवता की फ़ोटो बनी हो उसे न खरीदें और दुकानदार से डायरेक्ट यह भी कह दें कि मुझे देवी देवता के फ़ोटो वाले पटाखे नहीं चाहिए। इससे ये फ़र्क पड़ेगा कि अगली बार दुकानदार ऐसे पटाखे नहीं लाएगा और जब ऐसे पटाखे बिकेंगे ही नहीं तो बनने भी बंद हो जाएंगे, क्योंकि ऐसे पटाखे मुस्लिम और क्रिश्चियन समुदाय के लोग ही बनाते हैं, क्योंकि उनकी सोच ये है कि हिंदू लोग खुद अपने हाथों से अपने देवी देवताओं को जलाएंगे और पैरों के नीचे कुचलेंगे, और ऐसा ही होता है। लेकिन हम लोग थोड़ी सी समझदारी से उनके मंसूबों पर पानी फेर सकते हैं। पहले तो एक एक लोगों से ये बताना मुमकिन नहीं था, लेकिन आज व्हाट्सएप फेसबुक पर यह सब कुछ मुमकिन है। ये वीडियो आग की तरह फैला दीजिए ताकि कोई भी हिंदू ऐसे पटाखे न खरीदे। दोस्तों, यदि आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, कमेंट्स करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, और हमारे यूट्यूब चैनल अनोखा ज्ञान को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें और हमारे फेसबुक पेज अनोखा ज्ञान को लाइक करें। थैंक यू वेरी मच। कीप वॉचिंग, कीप लर्निंग। जय हिंद, जय भारत।